गाइस, अगर आप भी डेली वॉशिंग मशीन का यूज करते हैं तो ये वॉशिंग मशीन इसेंशियल आपके बहुत ज्यादा काम में आएंगे। गाइस, वॉशिंग मशीन में कपड़े धोने के बाद आप इन टैबलेट्स का यूज कर सकते हैं, जिससे कि वॉशिंग मशीन एकदम ही अंदर से क्लीन हो जाएगी। आपको सिंपली इसे ऑन कर देना है टैबलेट को डालने के बाद, फिर ये वॉशिंग मशीन को अंदर से क्लीन कर देता है। नेक्स्ट है ये कलरफुल लॉन्ड्री बॉल्स। गाइस, हम जब भी ड्रायर में कपड़े डालते हैं तो ये आपस में उलझ जाते हैं। आप इन लॉन्ड्री बॉल्स को भी कपड़ों के साथ डाल दीजिए, इससे कपड़े आपस में कभी नहीं उलझेंगे। बहुत ज्यादा डिटर्जेंट यूज करने के बाद भी कपड़ों में दाग रह जाते हैं तो गलती डिटर्जेंट की नहीं है बल्कि आपकी वॉशिंग मशीन की है। सिंपली आपको वॉशिंग मशीन को क्लीन करने के लिए इस पाउडर को वॉशिंग मशीन में डाल देना है और फिर ऑन कर देना है। ये वॉशिंग मशीन के अंदर से सारे डस्ट को इजीली बाहर निकाल देता है। नेक्स्ट मैंने मंगवाई है ये व्हाइट शीट। गाइस, अगर वॉशिंग मशीन में कपड़ों को एक साथ धोने पर एक दूसरे में कलर चढ़ जाता है तो आप इन शीट्स को उनके साथ डाल दीजिए। इससे वॉशिंग मशीन में कपड़े इजीली धुल भी जाएंगे और एक दूसरे कपड़े का कलर एक दूसरे के ऊपर नहीं चढ़ेगा। मुझे तो ये बहुत ही कमाल के प्रोडक्ट लगे। अगर आपको किसी भी प्रोडक्ट की लिंक चाहिए तो मुझे कमेंट करें, मैं कमेंट में लिंक आपको दे दूंगी। और मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं कि आपको इनमें से सबसे ज़्यादा प्यारा कौन सा प्रोडक्ट लगा।